जनता हमारे स्वागत में खड़ी है। अजीत पवार जी ने हमें उम्मीदवार बनाया। लोगों में एक अलग उत्साह है। जब से वो प्रचार के लिए आने वाले हैं ऐलान हुआ तो लोग सड़कों पे स्वागत के लिए उतरे हैं और जनता चुनाव लड़ा रही, हम जीतेंगे। सर, गोविंदी शिवाजी नगर में अब तक का समाजवादी पार्टी का राज रहा है, इस बार आप आए हैं। नशे का साम्राज्य है, जब राज है उनका तो नशे का साम्राज्य बन गया है। उस साम्राज्य को खत्म करने के लिए हम आए। दादा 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 आप कुछ बोलिए। दादा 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 इस क्षेत्र के लिए आप क्या बोलना चाहेंगे, क्या मैसेज देंगे इस क्षेत्र को? क्या गोविंदी मानपुर शिवाजी नगर में आपकी पहली एक एंट्री है और इतनी अच्छी एंट्री में आप क्या? इतना ही बोलना चाहता हूँ कि 15 साल में यहाँ जो डेवलपमेंट होनी चाहिए थी, लोगों के जो प्रॉब्लम्स है वो हल करने चाहिए थे। या कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे हैं कि लोग बीमार गिर रहे हैं, लेकिन तो भी कुछ नहीं हुआ। मेरा भरोसा है हमारे नवाब मलिक साहब जब जीत के आएंगे उसके ये काम के लिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा फंड्स दूंगा और यहाँ के लोगों का जो प्रॉब्लम है वो हल कर दूंगा। दादा, मानपुर शिवाजी नगर तालुका के लोग देंगे, वही तो बोल रहा हूँ।